अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं डेली प्राइस आइडिया यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम 80 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं जी। वकास हसन साहब के लिए, इनका ताल्लुक कराची से है। इन्होंने कराची से हमें ऑर्डर किया। 80 के बजट इनका था। इसमें जो हमने कंपोनेंट लगाए हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा और इनकी मार्केट प्राइस और जिस प्राइस पे हमने इनको दिए हैं फ्री डिलीवरी के साथ, वो आपको सारा बताऊंगा। इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही के बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। इसमें जो होता है जी, वीडियो में आगे चलने से पहले जो मैं आपको एक और चीज क्लियर करता चलूं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको हमारी जो प्रोडक्ट की अपडेट है डेली बेसिस पे मिलती रहेगी। वीकली फिर हमारे ग्राफिक कार्ड का स्टॉक आता रहता है, उसकी अपडेट भी मिल जाएगी ताकि लोग जो पूछते रहते हैं ग्राफिक कार्ड के स्टॉक के बारे में और उनकी प्राइसेस के बारे में, तो हम वीडियो में भी अपडेट कर देते हैं। आप हमें व्हाट्सएप पे भी उसके बारे में पूछ सकते हैं। तो चलते हैं जी आज की इस वीडियो की तरफ। इस वीडियो में जो 80 के बजट में हमने हसन भाई के लिए पीसी बनाया, वकास हसन के लिए जो पीसी बनाया जी, कराची से इनका ताल्लुक है। तो इसमें हमने जो कंपोनेंट लगाए हैं उनके बारे में सबसे पहले बताता चलूं तो इसमें हमने i5 4th जनरेशन का प्रोसेसर यूज किया है। Q87 मदरबोर्ड 4 रैम स्लॉट में हमने जो है वो मदरबोर्ड यूज किया है। इस पे आप 12 GB तक का ग्राफिक कार्ड लगा सकते हैं। 3.0 की 2 पोर्ट्स इसकी मदरबोर्ड की बैक साइड पे हैं। फ्रंट पे जो ऑप्शन है लगने का, अगर केस में है आपके 3.0 तो भी लग सकता है, लेकिन इस केस में भी 3.0 है, हमने उसको भी इसके साथ अटैच किया हुआ है। अब हार्ड ड्राइव की बात करेंगे। हार्ड ड्राइव इस पे लगने के ऑप्शन 6 ऑप्शन है। 6 हार्ड ड्राइव आप एक साथ जो है साटा की हार्ड ड्राइव इस पे लगा सकते हैं। i7 4 जनरेशन तक इसको जो है वो आप अपग्रेड कर सकते हैं। इसमें हमने 16 GB रैम यूज की है। 4 GB की 4 स्टिक हमने यूज की है। इसी तरह इसमें हमने 1 TB की हार्ड ड्राइव इसमें यूज की है 7200 RPM वाली। जो रैम इसमें हम 16 GB रैम यूज कर रहे हैं। 4 GB की जो है हम 4 स्टिकें यूज कर रहे हैं जी। इसमें जो रैम हम यूज करेंगे वो 1600 मेगाहर्ट्ज हम रैम यूज करेंगे इसमें। फिर इसी तरह इसमें जो हम हार्ड ड्राइव यूज कर रहे हैं 1 TB की हार्ड ड्राइव यूज करेंगे 100% हेल्थ के साथ 7200 RPM वाली। फिर इसी तरह इसमें हम 128 GB SSD यूज कर रहे हैं जी, एक्स्ट्रा की 3 ईयर वारंटी के साथ। फिर इसी तरह इसमें हम 500 वाट की पावर सप्लाई इसमें यूज कर रहे हैं। केस जो है हम DK3 जो फर्स्ट प्लेयर का DK3 केस है, सेम वही केस हम यूज कर रहे हैं, लेकिन एक्सट्रैक्ट ब्रांड में हम केस यूज कर रहे हैं। इसके अंदर जो उन्होंने केस के अंदर फैन लगवाए हैं जी, फैन की एक्स्ट्रा पेमेंट उन्होंने हमें की है। इसमें वैसे जो है 3 फैन होते हैं, लेकिन उन्होंने 5 फैन लगवाए हैं। 2 फ्रंट पे इसके, एक बैक साइड पे और 2 ऊपर फैन लगे हुए हैं। ये मेरा कैमरामैन आपको सिखा भी सकता है कि इसके अंदर जो है हमने 5 फैन उनको लगा के दिए हैं। बाकी अब इनकी प्राइसेस की तरफ चलते हैं, प्राइसेस अपडेट करते हैं जी। सबसे पहले हम प्रोसेसर की बात करेंगे। जो हमने इसमें 4570 प्रोसेसर इसके साथ यूज किया है i5 4th जनरेशन का। उसकी मार्केट प्राइस आप चेक कर लें तो 9500 तक उसकी प्राइस है, लेकिन हम 9000 में इस बिल्ड के साथ यूज कर रहे हैं। Q87 मदरबोर्ड की आप प्राइस चेक कर सकते हैं जी। मार्केट प्राइस उसकी 7000 से 7500 चल रही है, लेकिन हम 6500 में डिस्काउंट के साथ उनको लगा के दे रहे हैं। ग्राफिक कार्ड इसमें मैंने जो है 1060 6GB यूज किया है, उसके बारे में आपको बताता चलूं, लेकिन उसकी प्राइस जो है वो मैं एंड पे बताऊंगा आपको। फिर इसी तरह इसमें हमने 1 TB हार्ड ड्राइव यूज की है। इसमें 7200 RPM वाली हार्ड ड्राइव जो हमने यूज की है उसकी मार्केट प्राइस 4500 है, लेकिन हमने 4000 में इस बिल्ड के साथ लगा के दी है। रैम जो हमने 4 GB की स्टिकें लगा के दी है। टोटल इनकी 16 GB रैम है। उनकी मार्केट प्राइस जो है वो 9000 तक बनती है, लेकिन हमने 8000 में उनको जो है वो रैम्स लगा के दिए हैं। फिर इसी तरह 128 GB SSD हमने एक्स्ट्रा की इसके साथ यूज की है, जिसकी मार्केट प्राइस जो है वो 3000 है, लेकिन हमने जो है इनको 3000 में लगा के दिया। 3500 तक मार्केट में मिलती है। मार्केट प्राइस उसकी 3500 है, हमने 3000 में लगा के दिए। 500 वाट की पावर सप्लाई इसके साथ हमने यूज की है। 80+ में मार्केट प्राइस आप उसकी चेक कर सकते हैं जी। उसकी मार्केट प्राइस जो 3500 से 4000 तक है, लेकिन हमने 3000 में इस बिल्ड के साथ यूज की है। अब केस की बात करते हैं। जो DK3 केस है इसकी जो मार्केट प्राइस है आप चेक कर सकते हैं, इंटरनेट पे भी चेक कर सकते हैं। 9000 से जो है वो 9500 तक है, लेकिन हमने इस बिल्ड के साथ उनको 8000 में ये ऐड करके दिए। प्लस उन्होंने 2 फैन एक्स्ट्रा लगवाए, उनकी उन्होंने एक्स्ट्रा पेमेंट की है जी। उसकी एक्स्ट्रा पेमेंट उन्होंने 1200 रुपए अलग से हमें पे किया है।
इसमें जो हमने ग्राफिक कार्ड यूज किया है GTX 1060 6GB ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज किया है। जोटेक का ड्यूअल फैन में ग्राफिक कार्ड हमने इसके साथ यूज किया है। बैक प्लेटेड ग्राफिक कार्ड है, 8 पिन कनेक्टर इसके लिए रिक्वायर्ड है। आउटपुट की इसकी बात करें तो 2 इसमें DVI कनेक्टर की ऑप्शन है, 2 DVI केबल्स आप लगा सकते हैं। इसी तरह एक HDMI और एक DP का इसमें ऑप्शन है, आप वो लगा के आउटपुट इसमें से ले सकते हैं। इसकी मार्केट प्राइस आप चेक करें, अभी जो डॉलर प्राइस हाई हो चुकी है, जिसकी वजह से हो सकता है कि लोग आपको प्राइसेस ज्यादा बढ़ा के दे रहे हो, लेकिन हम आपको इसी चैनल पे प्राइसेस अपडेट कर देंगे। अगर प्राइस में इंक्रीज आया भी डॉलर की प्राइस की वजह से, क्योंकि आपको पता है कि डॉलर की प्राइस 22 से 26 रुपए जो है वो बढ़ चुकी है पिछले एक वीक में, तो अगर उसकी वजह से कोई इफेक्ट आया प्राइसेस में तो भी आपको अपडेट कर देंगे। लेकिन इस वक्त जो हम प्राइस दे रहे हैं वो 40,000 ही दे रहे हैं। 40,000 में हम इस बिल्ड के साथ जो है वो एक ग्राफिक कार्ड 80,000 वाली बिल्ड में उनको साथ लगा के दे रहे हैं। ये वकास हसन भाई का जो बजट था वो भी 80,000 ही था। 80,000 में हमने ये पूरे में बिल्ड बना के दी है। उनका माइंड i7 4 जनरेशन लगाने का था, लेकिन ग्राफिक कार्ड बड़ा छोटा लगवा रहे थे, तो उन्हें हमने मशवरा ये दिया कि कार्ड एक दफा अच्छा लगवा लें, क्योंकि कल को इसमें प्रोसेसर तो चेंज हो सकता है। आप किसी भी वक्त हमसे एक्सचेंज कर सकते हैं प्रोसेसर, हम सेम प्राइस पे आपसे वापस लेके अगला प्रोसेसर आपको दे देंगे। तो विकास भाई, मैंने आपके कहने पे बिल्ड की वीडियो भी बना दी है, अपने चैनल पे अपलोड भी कर दी है। अगर आप लोगों को भी कोई बिल्ड चाहिए, कोई प्रोडक्ट चाहिए, बाय करना चाहते हैं हमसे, तो नीचे स्क्रीन पे हमारा नंबर शो हो रहा है, वहां पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे कॉल या मैसेजेस कर सकते हैं। फ्राइडे हमारा ऑफ होता है, लेकिन हम पूरी कोशिश करते हैं फ्राइडे को भी आपकी कॉल्स वगैरह अटेंड करें और उसको जो है वो आंसर करें आपको। लेकिन हमारे पास जो डेली न्यू नंबर से क्वेरीज आ रही होती हैं, कोटेशंस वगैरह हमें लोग पूछते हैं, वो तकरीबन 250 से 300 नंबर है डेली बेसिस पे जो न्यू कस्टमर आ रहा होता है, फिर पुराने कस्टमर के साथ डील करने होते हैं। तो इसलिए जो है हम पूरी कोशिश करते हैं कि आपके मैसेजेस के रिप्लाई करें, लेकिन उसमें रिप्लाई करने में थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है। ये हम आपसे एडवांस माजरत करते हैं, लेकिन आप थोड़ा सा वेट कर लिया करें ताकि आप लोगों को अच्छी प्राइस पे और कम कीमत पे अच्छी चीज मिल जाए। तो मुझे दे फिर इजाजत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ, नई बिल्ड के साथ। और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर लें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसके नीचे लाजमी कमेंट करें, क्योंकि आपके कमेंट्स की वजह से ही हम आपके लिए जो है वीडियोस लेके आते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।